और यहाँ पे ग्लैंडोरी हमारे पास नहीं है, तो पुरानी जो वाटर सील थी उसको हाफ काट के उसके ऊपर दोबारा रखेंगे ताकि हमारा जो काफी अर्से तक यहाँ पे लीकेज ना आए। तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे हमने ग्लैंडोरी का नट टाइट कर लेना और इसको अभी माइनर सा टाइट करना है, बाकी जो है हम फुल टाइट बाद में करेंगे जब इसका जो हम हेड बैठा लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ग्रिप प्लास का सहारा लेते हुए यहाँ पे हम इसके पुरानी बोकियों का नट खोलेंगे और यहाँ पे पुरानी बोकी निकाल लेंगे। उसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पे इसके अंदर नई बोकियां लगा देनी है और नई बोकियां लगा के उसके बाद इसका यहाँ पे नट लगा देंगे और ग्रिप प्लास का सहारा लेते हुए दूसरा चाबी का सहारा लेते हुए अच्छे तरीके से इनको टाइट कर देंगे। और यहाँ पे जब हम इसकी बोकियां बैठाएंगे तो यहाँ पे एक इंडिकेटर होता है जो कि एक सील टाइप होती है जो कि ऑयल को और पानी को मिक्स नहीं होने देती है, तो वो भी हमने लगा देनी है। बोकियां फिट करने के बाद आप इसके वाल ले लेते हैं और यहाँ पे इसकी जो डायरेक्शन बनी है कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसकी डायरेक्शन होती है, नीचे इसका स्प्रिंग आ जाता है, ऊपर कवर रख के एक छोटा सा यहाँ पे और कवर होता है और बाद में इसका जो है लॉक होता है, लॉक को अच्छे तरीके से हमने इसके अंदर लगा देना है। कोशिश किया करें जब भी यहाँ पे आप लॉक इस्तेमाल किया करें तो कॉपर की मोटी तार का इस्तेमाल कर लिया करें, जो कि गलती नहीं, अक्सर औकात इनके साथ जो लॉक आते हैं वो ज्यादा जल्दी खराब हो जाते हैं। हमने इसको ऊपर नीचे करके चेक कर लिया, बेहतरीन काम कर रहे हैं। और उसके बाद हम इसके साथ जैन लगाएंगे, जैन जो है न्यू हम इस्तेमाल करेंगे।